वसंत ऋतु में रेगुलर एक्सरसाइज और एक्टिव रूटीन जरूरी है, नहीं तो कफ के गुण भारीपन और आलस्य शरीर में बढ़ेंगे। गैरन संहिता के अनुसार शरद और वसंत ऋतु में न्यू प्रैक्टिशनर्स के लिए योग अभ्यास आरंभ करने का श्रेष्ठ समय है। वसंत ऋतु में फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ी हुई रहती है और शरीर में न्यू प्रैक्टिस स्टार्ट करने पर जो दर्द होता है वह कम रहता है। एक्सरसाइज रूटीन में हाथों व गर्दन के सूक्ष्म व्यायाम, आसनों में सूर्य नमस्कार, नावासन, पाद संचालन, पाद उत्तानासन, स्कंद संचालन, उत्तान मंडूकासन जैसे आसनों को इंक्लूड करना है, जिससे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक एंड लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो और जो आसन डाइजेस्टिव ऑर्गन्स पर भी काम करें।